السمير العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرئيس الخبيث المحبس الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں السلام علیکم. آج کی گفتگو جو ہے وہ حضرت میاں محمد بخش قادری جہلمی گجر رحمت اللہ علیہ کے اوپر ہے. تاریخ پیدائش آپ کی 1830 عیسوی ہے جس کی یہ 2014 جاری, اور تاریخ وصال آپ کا جو ہے وہ 1907 ہے. اس حساب سے ٹوٹل عمر جو آپ نے پائی وہ 77 years, 77 سال آپ نے تقریباً آپ نے عمر پائی. ہمارا طریقہ ہے کہ جس طرح ہم آگے گفتگو بڑھانے سے پہلے کچھ تھوڑا سا نام کے اوپر گفتگو کر لیتے ہیں, اس سے کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ واضح ہو جاتی ہیں. آپ کا نام میاں, نام میں شروع میں میاں آتا ہے, یہ پورے خاندان کے ساتھ میاں لگتا ہے. یہ جو لفظ میاں ہے اس کا مختلف جگہوں میں اس کا معنی مختلف ہے, انڈیا, سندھ, پنجاب, تو میاں کا معنی جو ہے یہ مختلف ہو جاتا ہے. میں اس پہ گفتگو جو ہے وہ آلریڈی کر چکا ہوں. میاں خامند کو بھی کہتے ہیں, تو اس لیے یہ لفظ میاں جو ہے یہ اللہ کے ساتھ نہیں لگتا. جب ایک لفظ کے دو معنی ہوں اور ایک معنی اس کا برا ہوتا ہو تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ وہ لفظ نہیں لگایا جاتا. میاں ہمارے گاؤں کے اندر میاں جو ہے وہ مولوی کو کہتے ہیں. گاؤں جو ہے نا, محمد بخش, پرانے لوگ جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پڑھنے کے بعد اپنے نام کے ساتھ جو ہے نا وہ محمد ضرور لکھتے تھے, اور کچھ لوگ اپنا نام ہی محمد رکھتے تھے. بہت سے لوگ ہیں, بہت سے آئمہ گزرے ہیں, امام گزرے ہیں, ان کا نام ہی محمد, جیسے حضرت امام اعظم رحمہ اللہ کے ایک شاگرد ہے محمد, امام محمد, وہ اپنا نام ہی محمد رکھتے تھے. بہت سے محدثین کا نام محمد ہے. محمد بخش, نبی بخش, ان ناموں کے اوپر بڑی ڈسکس ہے, کبھی پھر کروں گا لیکن ابھی نہیں کرنا چاہتا. کچھ لوگوں نے یہ آ کر کہہ دیا کہ محمد بخش, نبی بخش یہ جو ہیں شرک کے اندر شامل ہوتا ہے, ایسا نام نہیں کہنا چاہیے, حسین بخش. لیکن میں محمد بخش کا سادہ سمانہ بتا دوں کہ وہ ہستی کہ جو اللہ تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے عطا کی. محمد بخش کا سادہ سمانہ یہی بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شمس الدین کو یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے عطا کیا. آپ کے نام کے ساتھ قادری لگتا ہے, تو میاں محمد بخش جو ہے نا یہ قادری ہی, سلسلہ قادریہ سے تعلق رکھتے ہیں. لیکن میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بہت سے قادریوں کو دیکھا ہے کہ ہیں وہ مشرباً قادری ہیں, لیکن جب ان کی زندگی کو دیکھتا ہوں تو اس کے اندر وہ سارے چشتیانہ رنگ ہی ہوتا ہے. شعر و شاعری پڑھنا, کلام سننا, قوالی, سما, یہ چیزیں چلتی ہیں ان کے اندر. تو قادری, حضرت عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کی عقیدت جو ہے وہ اتنی تھی کہ آخر عمر تک آپ نے مغرب اور عشاء کے بیچ میں قصیدہ غوثیہ کو نہیں چھوڑا. یہ آپ کا طریقہ کار تھا, آپ قصیدہ غوثیہ پڑھا کرتے تھے. آپ نے شرح بھی لکھی اس کی, تو غوث اعظم سے آپ کو بڑا پیار تھا. اور اپنی شعرہ آفاق کتاب جو ہے سیف الملوک, نام اس کا سفر العشق ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کے بعد آپ نے حضرت غوث پاک عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تعریف لکھی ہے. واہ واہ میراں شاہ شہادہ سید دوہی جہانی, غوث العظم پیر پیران دا ہے محبوب ربانی, آل نبی اولاد علی سیرت شکل انہ دی, نام لیا لکھ پاپ نہ رہندے میل اندر دی جاندی. یہ غوث پاک کا نام وہ ہے کہ جب آدمی نام لیتا ہے تو گناہ جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں جتنے بھی ہوں, اور اندر کی میل بھی جو ہے وہ دور ہو جاتی. کتنی عقیدت ہے انہیں غوث پاک سے. تو قادری ہیں, اور پھر فرماتے ہیں, سن فریاد پیران دے پیرا دھکا دئیں نہ مینو, بے کساندہ والی تو ہیں شرم دیتی رب تینو. تو آپ کے نام کے ساتھ قادری, سمجھ آ گئی آپ کو. اب آپ کے نام کے ساتھ جہلمی بھی لگتا ہے,
ये जहलुमी क्या है? तो ये जो जहलुम है ना, लाम के ऊपर पेश है जहलुम, वैसे आम आजकल जो है ना वो जहलम जहलम कह देते हैं, ये जहलुम जो है ये इस जहलुम शहर की वजह से आपको जहलुमी कहा जाता है। तो इस जहलुम की एटमोलॉजी क्या है भाई? कोई किसी जगह का नाम रखा गया है तो उसकी रीजन क्या है? तो कहते हैं कि असल में ये जो जहलुम है ये जलहम था, असल में ये जलहम था, संस्कृत का नाम है। जल मींस वाटर को कहते हैं और हम मींस स्नो, यानी ऐसा पानी कि जो उस जगह से आया है कि जहां स्नो कवर होती है, यानी हिमालय के पहाड़ों से। तो ये बात मेरे दिल को लगती है क्योंकि दरिया जहलुम है ना दरिया, तो दरिया की वजह से ये पानी जहां से आता है तो जलहम, तो जलहम तो जो था ये बदलते बदलते जहलुम हो गया। एक तो जी, दूसरा ये कहते हैं कि असल में ये जहलुम जो है जाए अलम है, किसी बादशाह ने यहां आकर अपना अलम झंडा गाड़ दिया था, तो जब उसने अपना झंडा गाड़ा तो झंडे को अलम कहते हैं अरबी में। तो जाए जाए ये जगह को कहते हैं, तो जाए अलम बाद में जहलुम बन गया। बहुत दूर से मिलाया है, मेरी समझ में वैसे ये नहीं आया, ये रीजन मेरी समझ में नहीं आती, एक फारसी है और एक अरबी है। और बाज ने कहा कि साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाह तआला अन्हु के भाई सईद जो हैं वो जब तबलीग करते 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 चाइना और इस जगह से गुजरे, तो इस जगह पे जब वो पहुंचे जहां दरियाए जहलुम है, जहां जब ये पानी को देखा, पानी इतना आपको खूबसूरत लगा तो इस खूबसूरत झील को देखकर आपने फरमाया, क्या फरमाया साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाह तआला अन्हु के भाई ने, क्या कहा? हाजा जहीलुम। तो ये जहीलुम जो प्रोनाउंसिएशन है, अहमद शाह अब्दाली ने अपनी जो डायरी लिखी ना उसके अंदर भी उसने इसी प्रोनाउंसिएशन को लिखा है, जहीलुम लिखा है कि मैं जहीलुम में गया। तो जहीलुम जो था ये बदलते बदलते जहलुम बन गया। ये भी बात कुछ मन को जो है वो लगती है। खैर जो भी हो, तो जलहम से जहलुम बन गया या जहीलुम से जो है वो जहलुम बन गया। इसलिए आप चूंकि वहां के रहने वाले, पैदा वहां हुए, खड़ी शरीफ उसी इलाके में, तो आपके नाम के साथ जहलमी भी बोला जाता है। और एक है लफ्ज जो मैंने आपके नाम के साथ पढ़ा, गुज्जर। ये गुज्जर बहुत मशहूर लफ्ज है। तो कहते हैं कि मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह की जो कास्ट है, जो आप जिस कबीले से ताल्लुक रखते थे, वो कबीला गुज्जर है। एक जगह, लेकिन मैं बता दूं, एक जगह मैंने यह भी पढ़ा है कि आपकी जो नस्ल है वो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु से जाके मिलती है, आपका सिलसिला नस्ल, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो गुज्जर लिखा गया है, और अक्सरियत जो है वो ये कहती है कि आप गुज्जर थे, ये गुज्जर क्या लफ्ज है? बहुत मशहूर लफ्ज है हमारे पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर, गुज्जर, इसी से गुजरात। वैसे वो जो गुजरात है वो मैं शाहिदुल्ला दौला रहमतुल्लाह अलैह पे जब गुफ्तगू की तो गुजरात की एटामोलॉजी मैंने बयान की थी। तो ये गुज्जर क्या है, तो गौर से सुनिएगा। ये गुज्जर जो है, असल में ये लफ्ज गुज्जर नहीं था, असल में ये लफ्ज जो है ये गुरजार था, गुरजार। तो गुरजार की बदली हुई लफ्ज जो है वो, बदली हुई शक्ल जो है वो गुज्जर है, गुरजार की बदली हुई शक्ल जो है वो गुज्जर है। और एक तशरीह जो है वो ये है जो मुझे दिल को लगी है, वो ये है कि वो कहते हैं कि असल में गुज्जर जो है ये गाओ दर था। गाओ कहते हैं गाय को और दर कहते हैं भेड़ को। तो ये जो कबीला है शुरू ही से, इस कबीले के पास गायें होती थी, इस कबीले के पास जो है वो गोट, शीप्स, ये चीजें होती थी इनके पास, और ये बाहर रहा करते थे शहर से। तो इस वजह से इनको गाओदर कहते थे कि वो लोग कि जिनके पास गायें हैं, वो लोग कि जो भेड़े रखते हैं। तो गाओदर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता मरूरे जमाना वो गाओदर वो गुज्जर हो गया। ये बात कुछ दिल को लगती है। और आज तक इनका गुज्जर जितने हैं, इनका आप अब भी इनका काम जो है वो ज्यादातर यही होता है, इनके पास गायें भैंसें ये चीजें होती हैं और फिर उसका दूध जो है ये बाजारों में जाकर जो है वो बेचते हैं। तो ये गाऊदर जो है ये गुज्जर में तब्दील हो गया। ये जो लोग हैं गुज्जर, ये बड़ा जबरदस्त खानदान है, गुज्जर कोई मामूली लोग नहीं है। अगर ये अपनी हिस्ट्री को देखें तो ये गुज्जर लोग जो हैं ये नॉर्थ इंडिया में सातवीं या आठवीं सदी में हुना के दौर के अंदर दाखिल हुए, खैबर के रास्ते से, और लोकल राजाओं से इन्होंने मुकाबला किया और मालवा पे इन्होंने कब्जा कर लिया। ये लोग राजस्थान में भी रहते और गुजरात के इलाकों में भी रहते, आबाद हुए, और ये बहुत बहादुर कौम है। फिर इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया
और जब इस्लाम कबूल किया तो फिर भी इस गुज्जर कौम ने 1857 की जंगी आजादी के अंदर इन्होंने बहुत जो है वो मुखालिफत करी अंग्रेजों की। आपको मालूम है कि लुधियाना के जो मुसलमान गुज्जर थे इतने बहादुर थे ये कि ये ब्रिटिश गवर्नमेंट जो आर्मी थी उसका असला चुरा लिया करते थे उनके अड्डों से। और ये बड़ी बात होती है कि आर्मी का असला चुरा लेना, क्योंकि असले के ऊपर जो है वो बहुत नजर होती। तो इस गुज्जर कौम ने जो है वो बहुत, और मैं जब पढ़ता हूं तो कहते हैं कि ये जो गुर्जार हैं जो बाद में गुज्जर बने, इनका दावा है कि ये राम की औलाद में से। बहरहाल मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के मकाम को जात बुलंद नहीं करती, वो खुद ही इतनी सिफात रखते हैं कि उनको यह जरूरत नहीं है कि कोई आकर उनके दर्जे को बढ़ाए। हाँ, आदमी का किरदार होता है, आदमी की खूबियां होती हैं जो आदमी को बढ़ाती हैं। तो इसलिए मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह को यह नहीं चाहिए कि कोई आए और आकर उनकी जात को या उनके मर्तबे को बढ़ा दे। अब गुज्जर चाहे राम की औलाद में से हो या गुज्जर जो है वो अपने काम की वजह से गुज्जर कहलवाएं, कोई बात इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यह है कि सिफत जिसकी अच्छी होगी वो इंसान बुलंद मर्तबे पर पहुंच जाता। तो नाम पर गुफ्तगू आपने समाप्त कर ली, आइए अब देखते हैं कि खानदानी पस मंजर क्या है। ये तो जेहलुम में एक नाम जहां बड़े बड़े औलिया को फैज मिला, जहां आकर अमीर लोग बड़े बड़े उमरा आकर अपना सर झुकाते हैं, वो है पीर पीरे शाह गाजी कलंदर दमड़ी वाली सरकार रहमतुल्लाह। आप जानते हो ये कौन है? ये दमड़ी वाली सरकार ये मुगल की फौज के अंदर बहुत बड़े आर्मी के सेनापति थे, आर्मी के कमांडर थे ये गाजी शाह कलंदर, पीरे शाह गाजी। ये गाजी का लफ्ज आपने सुना? पीरे शाह गाजी, गाजी उसे कहते हैं कि जो लड़कर जिंदा वापस आ जाए उसको गाजी कहते हैं, और जो लड़ते हुए शहीद हो सर कटा देता है उसको शहीद कहते हैं। तो इनके नाम के साथ पीरे शाह गाजी कलंदर दमड़ी वाली सरकार। तो ये मुगल फौज के अंदर बहुत बड़े आर्मी के लीडर थे, बड़ी जंगें जो है उन्होंने लड़ी, तो मामूली आदमी नहीं, बड़े अमीर और लैंडलॉर्ड है। लेकिन फिर तसव्वुफ की तरफ आ गए, इन्होंने एक बच्चे को अपना बेटा बना लिया, उसे पाला, उसकी परवरिश की, फिर उसको अपना खलीफा आजम बना लिया। और खलीफा आजम जब बनाया तो अपना सज्जादा नशीन भी उसे ही बना लिया। जानते हो वो कौन था? हजरत पीर बाबा दीन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह। ये दीन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, इनको दमड़ी वाली सरकार ने अपना मुंह बोला बेटा बनाया, पढ़ाया, खलीफा आजम बनाया, सज्जादा नशीन बना दिया कि मेरे जाने के बाद ये सारा सिलसिला जो है वो मेरे इस बेटे के पास होगा। नाम उनका हुआ पीर बाबा दीन मोहम्मद रहमतुल्लाह। फिर ये सज्जादा नशीनी जो है वो इसी खानदान में चलती है। इसके बाद जीवन वली रहमतुल्लाह अलैह, वो इनके बेटे, जीवन वली रहमतुल्लाह अलैह के बेटे हजरत शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। तो हजरत शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने तीन बेटे अता फरमाए और दो बेटियां दी। तीन बेटे, मियां बहावल बख्श रहमतुल्लाह अलैह, मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह, मियां अली बख्श रहमतुल्लाह अलैह। कुछ भाषा समझ में आ रही आपको? तो दो बेटियां आपको दी। ये तीन बेटे जब अल्लाह ताला ने दिए तो अब आप अंदाजा लगा दीजिए खानदान कितना अजीम है। हमें इससे सोचना ही नहीं है कि ये कहां है। जब पीरे शाह गाजी कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने अपना बेटा बना लिया तो आगे खानदान सवर गया। तो दीन मोहम्मद सजादा नशीन बने, उसके बाद जीवन वली कामर रहमतुल्लाह अलैह सजादा नशीन बने, फिर शमसुद्दीन वो सजादा नशीन बने, इस सजादा नशीन के बेटे मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह। तो अल्लाह ताला ने जब इनको बेटे अता फरमाए तो वो लोग जो होते थे नेक लोग, वो अपने बच्चों को आलिम बनाते थे। आजकल तो लोग अपने बच्चों को आलिम नहीं बनाते, मालूम है क्यों नहीं बनाते? कभी आपने गौर किया? इसलिए आलिम नहीं बनाते कि लोग इज्जत नहीं करते, लोग जो हैं वो रिस्पेक्ट नहीं करते। तो फिर मौलवी ये कहता है यार मैंने जिंदगी बड़ी मुश्किलों से गुजारी है, मैं अपने बेटों को क्यों मौलवी बनाऊं? चलो डॉक्टर बनाओ, एक दफा पढ़ेगा तो खत्म बात, अपना पैसा कमाता रहेगा, इज्जत से खाएगा, किसी की सुननी तो नहीं पड़ेगी। और ये शोभा ऐसा है, अभी मेरी देखिए कितनी उम्र हो गई मेरी, अभी भी मुझे पढ़ना पड़ता है, रात के दो दो बज जाते हैं। वो लोग जो हैं वो बस एक दफा पढ़ लिया तो खत्म। इसलिए जो है वो लोग अपने बच्चों को मौलवी नहीं बना रहे। तो ये सारा गुनाह किन के सर पर है? इन लोगों के ऊपर कि जो रिस्पेक्ट नहीं देते।
रिस्पेक्ट देते हैं, डॉक्टर को रिस्पेक्ट देते हैं, वकील को रिस्पेक्ट देते हैं, अमीर लोगों को, जब उलामा को रिस्पेक्ट नहीं देंगे तो वो अपने बच्चों को मौलवी बनाएंगे नहीं। तो गुनाह किस पे हुआ? मौलवी पे मेरे नजदीक तो कम है, लोगों पे ज्यादा। तो इन लेकिन वो लोग जो है वो अपने बच्चों को आलिम दीन बनाते हैं। उन्होंने अपना बेटा, बड़ा बेटा मियाँ बहावल बख्श, उसे खुद पढ़ाया, मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह को खुद पढ़ाया। माँ बाप खुद ही फारसी और ये चीजें तो सबको जुबानी याद होती थी। आपने अपने बच्चे को इब्तदाई तालीम देना शुरू कर दी। आपके वालिद गरामी गौसे वक्त हजरत शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह बहुत मोहब्बत फरमाते थे मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह से। मालूम है क्यों? असल में कुछ बच्चों की अदाएं ऐसी होती हैं, वो बचपन से ही आंखों का तारा बन जाता है। उसकी कुछ अदाएं आपने देखा, यकूब अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे लेकिन आप यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपनी झोली में बैठा के रखते थे। क्यों? इसलिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा हासिल करना था, उनकी अदाएं ही कुछ थी अदब। जिस बच्चे में ज्यादा अदब होता है मां बाप उसकी जानिब उसे बड़ी प्यार और मोहब्बत से देखते। यही सूरत हाल थी मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह की। आपके अंदर अदब बड़ा था, कुछ अदाएं खास थी, क्या बाप जो है वो इनकी जानिब बड़ी तवज्जो देते थे, बड़ी मोहब्बत फरमाते थे। मैं कुछ बातें बता दूं ताकि आपको मेरी बात का अंदाजा हो जाए। एक दिन हजरत शमसुद्दीन सजादा नशीन दमड़ी वाली सरकार चादर ताने पलंग के ऊपर लेटे हुए, मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह बहुत छोटी उम्र है, कमरे में दाखिल हुए तो अब्बा को लेटे हुए देखा, चादर ताने लेटे हुए हैं, सीधे गए अब्बा के पाँव दबाने लग गए, दबाने लग गए, पाँव दबा रहे हैं। अब्बा ने पहचान लिया, अब बाप को तो पता होता है कौन है, क्या चाहिए क्या चाहिए। तो जुमला जरा सुनिएगा, बचपन का जुमला सुनिए, क्या चाहिए? तो अर्ज करते हैं, अब्बा जी दुआ करो अल्लाह मुझे सच्चा फकीर बना दे। लो ये बचपन की बात कह रहा हूं, अल्लाह मुझे सच्चा फकीर बना दे। ये जुमला सुनना था कि मियां मोहम्मद बख्श के वालिद ग्रामी एकदम से चादर उतारी और उठ के बैठ गए पलंग पे, बेटे को बुलाया, सीने से लगा, जुमला सुनकर रो पड़े कि इतना छोटा बच्चा कितनी बड़ी बात कह गया कि अब्बा जी दुआ करो अल्लाह मुझे सच्चा फकीर बना दे। कहने लगे बेटा तूने दिल खुश कर दिया। वालिद ग्रामी ने हाथ पकड़ा, हाथ पकड़िए दोनों पकड़े और अपने हाथ जो है वो बुलंद कर दिए, बुलंद कर, या अल्लाह मेरे मासूम बच्चे मोहम्मद बख्श ने कोई खिलौना, कोई दुनिया की चीज नहीं मांगी, तेरी मोहब्बत मांगी है, तेरे सपुर्द करता हूं, इलाही इस बच्चे को अपने खास बंदों में शामिल फरमा। लो बचपन में गौसे वक्त ने दुआ कर डाली। तो पढ़ते रहे, पढ़ते पढ़ते काफी सारी चीजें जो हैं आपने सीखी। एक और बात बताता जाऊं, एक दफा एक बहुत अजीम नाम, कुछ नाम ऐसे हैं कि जो उस दौर के अंदर बड़े मशहूर थे, मरूरे जमाना वो नाम हम तक नहीं पहुंच पाए, नाम पहुंचे लेकिन उस अहमियत से ना पहुंच पाए। उन्हीं में से एक नाम सैयद मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े बुजुर्ग, हिंदू इनकी इज्जत करते, सिख इनकी इज्जत करते, सब लोग इनकी इज्जत करते, इवन के महाराजा गुलाब सिंह आपके दीवानों में शामिल है। और जब आप कभी चला करते थे तो वह आपके जिस पर पाँव रख के घोड़े पर चढ़ा जाता था आपके साथ साथ चलता था, महाराजा रंजीत सिंह जो है वो हाजिरी दिया करता था, इतनी बड़ी गद्दी थी। चूंकि इनका ताल्लुक जो है वो दमड़ी वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह से था, रूहानी ताल्लुक, इसलिए ये तशरीफ जब लाए तो हजरत शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह उनके पास बैठे हुए, तो मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह अंदर दाखिल हुए। अंदर दाखिल हुए दोनों को, अब्बा जी को और उनको महवे गुफ्तगु देखा तो झुक कर सलाम किया, सैयद साहब को झुक कर सलाम किया। सैयद साहब को अदा बड़ी पसंद आई, कहने लगे बेटे इधर आओ, पास बिठाया, कहने लगे क्या पढ़ते हो? कहा जी गुलिस्तान पढ़ता हूं। आए हाय हाय हाय, गोद में बिठा के फरमाया क्या पढ़ते हो? कहा गुलिस्तान पढ़ता हूं। कहने लगे अच्छा, फरमाया खूब मेहनत से पढ़ना, तुम सबसे बुलंद होगे। तो सैयद ने ये जुमला कह दिया मियां मोहम्मद के ध्यान से, खूब मेहनत से गुलिस्तान पढ़ना, तुम सबसे बुलंद होगे। और आज दुनिया उस सैयदजादे की बात को देख रही है कि मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह का मकाम आप देख लीजिए कितने बुलंद हुए। तो जब आपने बुनियादी कुतब फारसी की, ग्रामर की कुछ पढ़ ली, तो एक दिन वालिद ग्रामी पीर बाबा शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह अपने बड़े बेटे मियाँ बहावल से कहते हैं, बेटे तुम अब जाते हो ना जो मदरसा में पढ़ने के लिए, तो अपने छोटे भाई को भी साथ ले जाओ, इसको भी वहीं दाखिल करवा दो, क्योंकि बेसिक किताबें पढ़ चुका है, अब आगे पढ़ लेगा ये। तो आपके जो भाई थे मियाँ बहावल बख्श रहमतुल्लाह अलैह, ये कुछ 3-4 साल ही बड़े थे, कुछ ज्यादा बड़े नहीं थे। आपको पता है कि भाई अगर 4-5 साल बड़ा हो तो दोस्ती बड़ी जमती है, कोई इतना फर्क नहीं होता ये। तो अब आप मियां भाव आपको अपने मदरसा में ले जाते, तो मियां बहावल बख्श कहां पढ़ते थे? समवाल शरीफ।
ये समाज शरीफ आज भी अगर आप जाएं तो यहाँ एक बड़ी कदीम मस्जिद है, बहुत कदीम मस्जिद है। वो मस्जिद कहते हैं कि राजा सुरखरू ने बनाई थी, तो वाकई वो मस्जिद की हयात बताती है कि बहुत पुरानी, मैं कहता हूँ कि आप ये कह सकते हो कि 300 साल पुरानी मस्जिद होगी। उस मस्जिद के अंदर ही मदरसा था, तो वो मदरसा के अंदर जो है वो ये पढ़ा करते थे। तो मियाँ बहावल बख्श रहमतुल्लाह अलैह उस मदरसा के मुहतमिम बानी मालूम है कौन थे? हाफिज मोहम्मद अली रहमतुल्लाह अलैह। अब मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह वहां जाने लगे, आपने कुरान हदीस फिक्र जो तरतीब निसाब की हर मदरसा की डिफरेंट होती है आपने वहां पढ़ना शुरू कर दी। जब आपने पढ़ी तो उस दौर के अंदर मेरे वालिद ग्रामी तालिब हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह ने भी ये किताबें पढ़ी हैं। जो वो किताबें बताया करते थे वो मैंने नहीं पढ़ी, वो जो किताबें बताते थे उस दौर में होती थी। तो पुराने दौर के अंदर यूसुफ और जुलैखा जो है मौलाना अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह और भी बड़ी किताबें ये पढ़ाई जाती थी, सबगन सबगन पढ़ाई जाती थी। इससे वोकैबुलरी भी बढ़ती थी और शायरी के बारे में और नसाह के बारे में भी पता चलता था। यूसुफ और जुलैखा पे जब सबक आपका पहुंचा तो आप मस्जिद के अंदर बैठकर अपने सबक को याद किया करते थे। सबक जब याद करते तो मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह की आवाज़ बड़ी प्यारी थी, अल्लाह ने बड़ी कद भी बड़ा खूबसूरत दिया था, कद शक्ल आवाज खूबसूरत खूबसूरत अल्लाह अकबर, तो तमाम खूबियों से नवाज दिया था, कद दराज खूबसूरत आवाज क्या कहने, और लिखाई भी कमाल की, यानी तमाम सिफात अल्लाह ताला ने मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के अंदर जमा कर दी थी। तो आप जब पढ़ते ना तो एक बाबा जी आकर बैठ जाते आपके पास, आपकी आवाज बड़ी अच्छी थी, वो सुनते चले जाते। एक दिन यूसुफ जुलैखा की कुछ लाइन्स पढ़ रहे थे, पढ़ते हुए क्या हुआ कि बाबा जी रोने लगे, अरे जोए आप सब परेशान हो गए। तो आपने पूछा ये बाबा जी कौन है, तो पता चला कि ये जो बानी मदरसा हैं हाफिज मोहम्मद अली रहमतुल्लाह अलैह, ये इनके भाई हैं हाफिज नासिर रहमतुल्लाह अलैह, ये इनके भाई हैं और मजजूब हैं। अल्लाह अकबर जल्ला शान हो। अब जब वो बाबा जी रोज आ जाते, जो ही ये इनके मुतालिया का वक्त होता मस्जिद में वो आ जाते और आके कहते सुनाओ, आप उनको सुनाते। एक दिन आप किसी और किताब का मुताला फरमा रहे थे, तो बाबा जी जब आए तो कहने लगे सुनाओ ना, फरमा लगे एक शर्त पे सुनाऊंगा आज। कहने लगे शर्त क्या है? कहा मेरे लिए दुआ करो, मेरे लिए दुआ। आप दुआएं देखते हैं आप, मेरे लिए दुआ करो। कहा बोलो क्या दुआ करें? मुस्कुरा पड़े, बोलो क्या दुआ करें? कहा ये दुआ करो कि मैं जल्दी जल्दी सारा इलम पढ़ जाऊं। अल्लाह अकबर जल्ला शानहु, मैं जल्दी जल्दी सारा इलम पढ़ जाऊं। कहने लगे चल उठा, तू भी हाथ उठा, मैं भी उठाता हूं। तो मजजूब ने दुआ के लिए हाथ बुलंद किए, कहा या अल्लाह पाक इसने जो किताबें पढ़ी हैं या नहीं पढ़ी सारी इसके लिए आसान फरमा दे। तो मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि वो बाबा जी जब दुआ करके चले गए तो फिर ये आलम था कि मैं किताब पकड़ता था तो पूरी पढ़ लेता था और किताब मुझे याद हो जाती। तो जो दूसरे लोगों ने जिन किताबों को बड़े अरसे में पढ़ा, मैं बस उसे पकड़ता था, बस ये मुझ पर होता था कि मैं उसको ख़त्म कब करूँ। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को जो है वो कबूल कर ली। तो आपने जब पूरे जितने वो उलूम पढ़ाए जाते थे आपने वो पढ़े, पढ़ने के बाद उसके बाद सियाहत, और ये तरीका रहा पुराना। आपने मेरी पीछे जितनी 58 सारी स्टोरीज समाप्त कर ली हैं, औलिया इकराम पढ़ने के बाद सियाहत जरूर करते थे और ये सियाहत करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आपने जो सियाहत की उसके अंदर दो चीज़ें थी, मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह आप फिरने लगे, उसके अंदर दो चीज़ें थी, एक तो आप ढूंढते थे कि वली कामिल कहाँ है, दूसरा आप ढूंढते थे कि मज़ार कहाँ है। तो जो भी मज़ार आपको नजर आता आप वहाँ जाते, मज़ार पर जाके मुराकबा करते, फातिहा पढ़ते और उनसे फैज लेते और वली कामिल की तलाश में रहते कि मुझे कोई वली कामिल मिल जाए, मैं किसकी बायत करूं। तो जहां मज़ार होता खास तौर पर दाता गंज बख्श अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह से आपको बड़ी अकीदत थी, आप दाता साहब के मज़ार पर ज़रूर आते थे। आपके एक मुरीद खास हैं मियाँ मोहम्मद मलक, ये जो आपका मियाँ मोहम्मद मलक जो है ये ठेकेदार, ये आपका मुरीद खास है, इसको आपने किताब छुपवाने के लिए भेजा, शरीफ फरहाद किताब थी, छुपवाने के लिए जब भेजा तो ये कहते हैं कि मैं तकरीबन 3-4 माह इनको कयाम करना पड़ा यहाँ मोरी दरवाजे के पास। तो कहते हैं कि जब मैं दाता साहब की कब्र पे जाता था तो मुझे बड़ा सुकून मिलता था। तो जब ये बात बता रहे हैं मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह को तो वो कहने लगे हाँ उसकी वजह जानते हो क्या है? उसकी वजह यह है कि मेरा उनसे बड़ा ताल्लुक है। तो मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह का दाता गंज बख्श रिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह से बड़ा गहरा ताल्लुक था। इसके अलावा भी आप मज़ारात को जो है मज़ारात पे जाते, यूं ही तलाश जारी थी मगर मंजिल नहीं मिल रही थी। एक दिन आपने इस्तखारा किया, या अल्लाह मुझे पीर की ज़रूरत है, मुझे मुर्शिद मिला दे।
मुझे मुर्शिद मिला। और यही तरीका मैं बताना चाहूंगा, जितने लोग मेरे इस लेक्चर को सुनने के बाद मुझे मेरे पेज फेसबुक के ऊपर मैसेज भेजते हैं कि हमें मुर्शिद की तलाश है, इस्तखारा कीजिए, अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह पाक हमें राहबर कोई अता फरमा दे, तो ज़रूरी ख्वाब में आपको इशारा ज़रूर मिलेगा, कहीं ना कहीं रहनुमाई ज़रूर होगी आपको। ये पैगाम है। और मैं माजरा चाहता हूँ जितने लोग लेक्चर सुनने के बाद पेज के ऊपर फेसबुक पे मैसेज करते हैं और कभी मैं नहीं जवाब दे पाता, तो मैं माजरा चाहता हूँ। आप जब आपने इस्तखारा किया कि मुझे किसकी बायत करना है, तो आप ख्वाब के अंदर फिर देखते हैं कि आपकी ख्वाब के अंदर पीर पीरा शाह गाजी कलंदर जाहिर हुए, तो आपका बाजू पकड़ लिया, बाजू पकड़ के फरमाया तू मेरा मुरीद है और मैं तेरा पीर हूं। तो पीर शाह गाजी दमड़ी वाली सकर रहमतुल्लाह अलैह जो है वो जाहिर हुआ, आपने फरमाया तू मेरा मुरीद मैं तेरा पीर, जाओ तुम पीर साईं गुलाम मोहम्मद से बात करो। पीर शाह गाजी औरंगजेब की फौज में, मैं बता चुका हूं आपको, बड़े अमीर थे। आपको जब ख्वाब में देखा तो अब आप उठे, सीधा पहुंचे पीर साईं गुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के पास। आप जानते हो ये पीर साईं गुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह कौन है? ये मुरीद हैं हजरत बुद्धू अब्दाल रहमतुल्लाह अलैह के, और ये मुरीद हैं पीर हाजी बगा शेर रहमतुल्लाह अलैह के, और ये मुरीद हैं पीर शाह गाजी कलंदर दमड़ी वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह के। अब आपको समझ आ गई। तो जब आप इनके पास पहुंचे तो ये अपने मुर्शिद साईं गुलाम मोहम्मद जो हैं ये बड़े अमीर आदमी थे, तो अमीरी में फकीरी की, सब कुछ इन्होंने छोड़ दिया। तो अपने पीर की, अपने पीर हजरत बाबा बद्दू के ही दर पे हर वक्त रहते थे, मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के। जब आप वहाँ पहुँचे, उनसे मिले, तारुफ करवाया, जानते तो खैर लोग थे ही, तो ख्वाब सुनाया, कहने लगे हुजूर मुझे पीर शाह गाजी कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब में मिले, उन्होंने फरमाया कि जाओ जाके बात करो, मैं तेरा पीर हूँ। कहने लगे अच्छा सब्र करो, रुको काम करो। कई दिन गुजर गए, मियाँ साहब समझे कि शायद जहन से निकल गया, कहने लगे हुजूर मैं बात करना चाहता हूँ आपकी। वहाँ हाँ हाँ सब्र करो। इसी तरह एक माह, दो माह, साल, दो साल, कई साल गुजर गए। कुछ समाप्त कर रहे हैं आप? मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह कई साल गुजर गए तो साईं जी ने आपको मुरीद नहीं किया। लेकिन यार कमाल है कि साईं जी ने मुरीद नहीं किया तो मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह भी दर नहीं छोड़ा, वहीं बैठे रहे। एक दफा आप अपने मुर्शिद के रोजा से बाहर निकल रहे हैं, रोजा से जब बाहर आ रहे हैं, मैं लगे मोहम्मद बख्श जी आओ तुझे बात करें, बात करा, और बात करने के बाद ही फरमाया, चीजें तो तय हो चुकी हुई थी, फरमाने लगे जाओ कश्मीर रवाना हो जाओ। और कश्मीर पहुंचकर तुम्हारा कुछ हिस्सा वहां है, कुतुब मदार शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह, जाओ इनसे जाके मुलाकात करो। ठीक है मुर्शिद, एक कंबल था पास, कंबल लिया, चल पड़े, चल पड़े कश्मीर की तरफ रवाना हो गए। मुर्शिद का हुक्म आ गया, कश्मीर की तरफ पहुंचे। अब जब आप उस जगह पे जा रहे हैं जो आपको जगह बताई गई है, जहां शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह से मिलना है, हमारे मुर्शिद जो हैं जिनकी हम औलाद से हैं, उनका नाम भी सैयद शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह है, कभी उन पर गुफ्तगू करूंगा, आपको बताऊंगा डिटेल के साथ। तो जब मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह जा रहे हैं उनसे मिलने के लिए, तो रस्ते में बंदे वहां से वापस आ रहे हैं, कोई मुल्तान का है, कोई लाहौर का है, कोई किसी जगह का है। तो मुलाकात होती, कहाँ से आ रहे हो? शेख अहमद वली रहमतुल्लाह को मिलने गए थे, 3 महीने हो गए अभी तक मुलाकात नहीं हुई। यार उनको मिलने गए थे, मुझे 1 महीना हो गया नहीं ज्यारत हुई। जो भी मिले वो यही बोले ज्यारत नहीं हुई। लेकिन आपके चूंकि मुर्शिद का हुक्म है, आप बढ़े उस जगह पे पहुंच गए जहां शेख अहमद वली कुतुब मदार रहमतुल्लाह अलैह कश्मीर में जिस जगह रहते थे। आप गए दरवाजे पे, जब पहुंचे पूछते हुए ये मकाम है, तो आप दरवाजे को यूं खोलने लगे तो दरवाजा खुद ही खुल गया। सामने नजर पड़ी कि सहन के अंदर ही एक नौजवान जो है वो लकड़ी के तख्त के ऊपर बैठा हुआ कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है। उसने यूं नजर उठा के देखी, तिलावत को स्टॉप किया और बुला लिया, मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह को बुलाया, तशरीफ भाई अंदर आ जाइए। अंदर बुलाया, खुद ही बोल पड़ा, मैं जानता हूं आप मिलने के लिए आए हो शेख को, लेकिन मैं ये बता दूं कि शेख कब आते हैं, घर तो यही है। अभी ये बात हो ही रही थी कि शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह एकदम से जो है वो जाहिर हो गए, साथ उनके एक आदमी हाथ में ऐसा पकड़ा हुआ, सीधा वो मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के पास आए। मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह आगे झुके, झुककर जो है
वो उनके हाथ को बोसा दिया और बताने लगे कि मैं कहाँ से आया हूँ, किन्होंने मुझे भेजा। फरमाने लगे, अच्छा, हम उसको राय जेब में आपने हाथ डाला, चंद सिक्के निकाले और फरमाया आपके नालैन जो हैं वो टूट चुके हैं, जाइए ये नालैन खरीदिए, क्योंकि यहाँ ज़रा गंदगी होती है। मियाँ मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो खड़ी शरीफ से चले थे, आप वहाँ से चले तो रास्ते में पैदल चलने की वजह से आपके जूते नालैन जो हैं वो टूट चुके थे। तो शेख अहमद वली रहमतुल्लाह ने फरमाया कि आप ये ले जाइए और वो जूता खरीदिए। अर्ज़ करने लगे, हुजूर फिर मैं कदम बोसी कर लूँ, इजाज़त अगर आप दें, क्योंकि शायद फिर आपसे कभी मुलाकात ना हो। फरमा लगे, नहीं अभी आप जाओ, आपका फैज़ शेख नूरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास है, आप वहाँ कुछ रुको, कुछ काम आपके यहाँ हैं आप करो, और जब जाने लगो ना तो फिर आना। तो कहा, हुजूर मुलाकात हो जाएगी। फरमा लगे, जब तुम यहाँ आओगे हम आ जाएंगे और कुछ फैज़ जो हमारे पास हैं तब तुम्हें दे देंगे। आपने वहाँ से इजाज़त ली, गए आपने जूते खरीदे और फिर मज़ारात पे जहाँ आपने जाना था मज़ारात पे जाते रहे। और ये बड़ा अच्छा होता है, जब भी आपको भी मैं ये कहूँगा, और मेरा भी ये तरीका रहा है जब तक मैं पाकिस्तान में रहा, कि मज़ारा जब भी कभी जलसा तकरीर करने के लिए जाता तो रास्ते में देखता कोई भी मज़ार आता है तो मैं फातह शरीफ पढ़कर उनको जो है वो ज़रूर इशारे सवाब करता। इससे ये होता है कि एक रबता जो है वो कायम हो जाता है, मुझे बहुत जो है वो इससे बहुत फ़ायदा जो है वो मिला, फैज़ मिला इसे। इसे मियाँ मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह मज़ारात पर हाज़िरी देते थे, शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर पहुँचे, वहाँ बैठे हुए थे कि एक लड़के ने आपको देखा, वो हाकिम कश्मीर के पास जो है वो काम करता था, उसने पहचान लिया। मियाँ मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह को लोग जानते थे, आपका कलाम जो है वो मशहूर हो चुका था। जो ही उसने हाकिम कश्मीर को बताया, हाकिम कश्मीर जो है वो अपने दोस्तों के साथ मज़ार के ऊपर आ गया और हजरत से आके गुजारिश करने लगा, हुजूर चलिए मेरे यहाँ रुकिए। आपने फरमाया, हमारा अमीरों से क्या काम। कहने लगा, हुजूर मैं जानता हूँ, इस बात को समझता हूँ, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ कि सैयद बाकर अली शाह भी तशरीफ़ लाए हुए हैं। कहने लगे, अच्छा, बस सैयद बाकर अली शाह का सुनना था तो आप जो है वहाँ से चल पड़े। क्यों? इसलिए कि आपको उनसे बड़ी मोहब्बत थी और आपके वो दोस्त थे, तो आप महफिलें जो हैं वो जमने लगी, उलमा आते, कलाम सुना जाता, कलाम सुनाया जाता। एक माह तक तकरीबन आपने जो है वो क़याम किया। एक माह के बाद आप फिर वापस उसी जगह पर पहुँचे जहाँ शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह से आपकी मुलाकात हुई थी। तो कुतुब मदार शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह की जगह पे जब आप पहुँचे तो वही बिल्कुल कैफियत, जो ही दरवाजे को हाथ लगाया दरवाज़ा खुल गया, अंदर वही लड़का बैठा हुआ कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है। उसने आपको देखा, तिलावत जो है वो मौकूफ़ की, उसने रोकी, और उसके बाद जब तिलावत उसने रोकी तो अभी थोड़ी देर ही गुजरी है कि शेख अहमद वली रहमतुल्लाह अलैह हाजिर हो गए। आपने मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह का हाथ पकड़ा और अंदर ले गए, हाथ पकड़ा और पकड़ के हुजरे के अंदर ले गए और बंद कर दिया, जाके हुजरे के दरवाजे को बंद कर दिया। अब बैठ के जो है वो गुफ्तगू होने लगी, गुफ्तगू हो रही तो थोड़े ही अरसे के अंदर तवज्जो डाली और आपने जितना उनका हिस्सा था मियाँ मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह को अता कर दिया। उसके फरमाया, अब जाओ। अब जब आप वहां से निकले तो दुनिया बदल चुकी थी, हुजरे से जब बाहर निकले तो दुनिया बदल चुकी थी। अब आप जंगलों में रहते, पहाड़ों पर वक्त आपका गुजरता, 14 साल इसी तरह मियाँ मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह के गुजर गए, 14 साल। और जब आपका चिल्ला पूरा हुआ तो अब आपने मुस्तकिल दमड़ी वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर अपना वक्त जो है वो गुजारना शुरू कर दिया, मुस्तकिल आप सुबह नमाज फजर अदा करते, नमाज फजर के बाद आपके वज़ाइफ शुरू हो जाते, वज़ाइफ होते आप इशराक चाश पढ़ते, पढ़ने के बाद आप झाड़ू देते, पीर शाह गाजी कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर झाड़ू देते। वो झाड़ू जब दे चुकते तो जोर तक अंदर ही बैठे रहते। कभी ऐसे होता कि आप निकलते तो अगर आप अभी मज़ार पे जाएं तो साथ ही छोटा छोटी सी जगह, बहुत बड़ी जगह नहीं, छोटी सी जगह, वहां बैठ जाते और बाज़ूकात वहीं बैठे रहते, चिल्ला वहीं होता आपका, 6-6 माह गुजर जाते। परिंदों को दाना डालना आपका मामूल था। अब निकलते बाहर तो शायद जैसे परिंदों को भी मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह की आदत हो गई है, जो ही आप सहन में निकलते परिंदे भी आ जाते, आप उनको दाना डालते। फिर एक ऐसा वक्त आया, 5 साल तक आपने थोड़े से खाने के ऊपर गुजारा किया, वो पत्ते लेते सब्जी, थोड़ी सी उसके अंदर मिर्चें डाली, थोड़े सा नमक डाला, उसी को थोड़े से पत्ते को ले, जिसमें बिल्कुल हड्डियों का ढांचा बन गया, कमजोर
लेकिन इसके बावजूद आपके नवाफिल, सुनन, फराइज, वजाइफ सब चीजें आपकी जो है वो प्रॉपर मुसलसल जो है वो अदा हो रही। अल्लाह ताला कुछ लोगों के मर्तबे को बढ़ाने के लिए उनके हाथ से करामत क्या सदूर फरमाता है, करामतें सादर होती हैं उनसे, जानते हो आपसे बहुत सी करामत है जो सादर हुई, लेकिन ज्यादातर मैं जो पढ़ता हूं कि अल्लाह ताला ने इनको ये मकाम दिया कि आप जिसके लिए दुआ फरमाते थे अल्लाह ताला उसे बेटा अता फरमा देता था। यह करामत मैंने बड़ी देखी आपके अंदर। मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह जब मजार बना रहे थे, पुराना मजार, बहुत दफा तब्दीली हुई है ये मजार के अंदर, अब तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बन गया है, कभी आपको मौका मिले तो खड़ी शरीफ जरूर जाइएगा। तो शुरू में तो बहुत ही पुराना सा था, एक आदमी की ड्यूटी लगाई कि तुम जो दीवारें जो हैं वो जरा थोड़ी सी बुलंद कर दो, तो वो पटड़ियां लेकर आता तो लाकर यूं रखता, गदों के ऊपर लाता और यूं यूं जोड़कर वो मजार का इहाता बना रहा था। उसका बेटा मर गया, एक ही तो बेटा था, उसका बेटा जब मर गया अब तो वो रोया, इस तरह रोया कि जो सुनता वो भी रो पड़ता। रोते रोते वो मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के पास आ गया जहां बैठते थे, उस वक्त आप चारपाई के ऊपर लेटे हुए थे। वो इस अंदाज से रोया कि यहां तो लोग आते हैं कि उनको तो बच्चे मिलते हैं, मैं इस दरबार का काम कर रहा हूं तो मेरा बच्चा एक ही था वो मर गया। यहां सब उठे, देखा उसे, फरमाने लगे ज्यादा बातें मत करो, तुम बस मजार का काम करते रहो, अल्लाह ताला अगले साल तुझे बेटा अता फरमा देगा, और जहां हम दुआ करते हैं तुझे बेटा लाजमी होगा, और तुझे हम निशानी बता दें उसके दाहिने शोल्डर के ऊपर, दाहिने शोल्डर के ऊपर उसके एक निशान होगा। ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने तुझे इस खिदमत के सद के बच्चा नवाज दिया, जा वाकई अगले साल अल्लाह ताला ने उसको बेटा दिया, उसके दाहिने शोल्डर के ऊपर निशान था। तो मैंने आपको बता चुका हूं कि मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के बड़े दोस्त थे सैयद बाकर अली शाह, वो विरासत तकसीम होने लगी तो बड़े भाई ने सैयद बाकर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को ताना मार दिया और कहा यार तू काहे को माल ले रहा, तुम्हें माल लेने की जरूरत क्या है, तेरा तो कोई बच्चा ही नहीं है, बेटा ही नहीं है। सैयद बाकर अली शाह साहब कहते हैं उसी वक्त उठे, उठते ही सीधा मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के पास आ गए, दोस्ती थी आपस में, कहने लगे मोहम्मद बख्श आज तक कभी औलाद की तलब नहीं हुई, कि अल्लाह ने जो दिया सो दिया, लेकिन आज बड़ी कमी महसूस हुई कि जब बड़े भाई ने ताना मारा है, काश कि मेरा भी बेटा होता। मियां मोहम्मद बख्श मुस्कुरा पड़े, कहने लगे शाह जी आपके यहां भी बेटा होगा, जाइए और उस बेटे का नाम सैयद मुजफ्फर होगा। अल्लाह अकबर जल्ला शानहू। तो मियां मोहम्मद बख्श ने फरमाया बेटा होगा, बेटे का नाम सैयद मुजफ्फर होगा। जब वो चले गए तो आपने अपने खलीफा शरफुद्दीन को दो पत्ते दिए, फरमाया जा सैदा मीरपुर चला जा और ये सैयद बाकर अली शाह साहब को दे दो, कहा एक पत्ता खुद खा लो एक पत्ता बीवी को खिला दो, अल्लाह ताला तुम्हें बेटा देगा। तो वाकई ही बेटा दिया और उसके बेटे का नाम भी सैयद मुजफ्फर, दुनिया ने देखा। फिर हजरत मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा प्यार फरमाते, बड़ी मोहब्बत थी, सिर्फ हजूर के मुए मुबारक की जियारत के लिए आप जानो चक जिला गुजरात जो है वो पैदल जाया करते, हर साल जाते वहां मुए मुबारक की जियारत करने के लिए। और अल्लाह ने मुझ नाचीज के ऊपर भी बड़ा करम किया, 10 साल से मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुए मुबारक पर रोजाना बरोज पीर सोमवार 10 साल से मैं सलाम पढ़ने के लिए जाता और हर साल 12 रबीउल अव्वल को मैं गुसल देता हूं, 3-4 मुए मुबारक उन्हें गुसल देता। लेकिन अब मैं जब से अरविंद में आया हूं तो मैं सोच रहा था कि मुए मुबारक अब मैं कहां सलाम पढ़ूंगा, तो अल्लाह ताला ने मुझे मुए मुबारक अता फरमा दिया थोड़े ही अरसे के बाद। अब ये मेरे ऑफिस के अंदर ही मुए मुबारक है, मैं अब सुबह शाम सलाम पढ़ता हूं और कई मुए मुबारक मैंने अपने हाथों से लगाए हैं। ये मुझे नचीज पर रब का करम, अल्लाह का बड़ा एहसान मेरे ऊपर। कई मुए मुबारक जो हैं वो मैंने अपने हाथों से जो हैं वो लगाए, लोग जो हैं उनकी ज्यारत कर रहे हैं, गुसल दिया। तो आम मुए मुबारक की ज्यारत के लिए जो है वो जाया करते थे, मजारात की ज्यारत बड़ा शौक था, आप मजारात की ज्यारत को जरूर जाते और वहां जाके औलिया से आपको फैज भी मिलता। एक मरतबा आप हुजरे शाह मुकीम चले गए, हुजरे शाह मुकीम जो है उनके सजादा उस वक्त सैयद पीर मदद अली शाह रहमतुल्लाह थे, और हुजरे शाह मुकीम जो है ये पीर खाना है पीर शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह का। आप जब वहां पहुंचे तो पीर सैयद मदद अली शाह रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने देखा तो मियां साहब को पास बुला लिया, कहा यहां बैठो मेरी मसनद के पास बैठो, पास बैठा और फिर लोगों से खुद ही कहने लगे ये मियां मोहम्मद बख्श हैं और उनकी तारीफें करने लगे, ये क्या कलाम लिखते हैं, इनका क्या कलाम है। तो कलाम फिर उनकी महफिलों में पढ़ा जाता, एक माह एक हफ्ते तक जो है वो आपने वहां कयाम किया, एक हफ्ते तक कयाम किया तो हर महफिल के अंदर पीर साहब सैयद साहब जो है वो मियां साहब का ही
تذکرہ کرتے، ان کی تعریف کرتے۔ تو حضرت میاں محمد بشیر رحمۃ اللہ علیہ سیدوں کا بڑا ادب کیا کرتے تھے۔ ویسے تو آپ ہر ولی کا ادب کرتے تھے، لیکن سید کا ادب بڑا زیادہ کرتے تھے۔ ایک مرتبہ کیا ہوا کہ ایک محفل تھی ایک جگہ، آپ محفل سے جب نکلے تو آپ کو معلوم ہے کہ جب آدمی نکلتے ہیں تو بزرگوں کے نالائن سیدھے کرتے ہیں، تو جو ہی وہ ایک انسپیکٹر تھا، سید تھا، وہ آگے بڑھا، اس نے نالائن پکڑ کر آپ کے سامنے رکھے جھاڑ کر، آپ کی نظر پڑ گئی اور آپ کو پتا تھا کہ یہ انسپیکٹر سید ہے۔ جو ہی آپ باہر نکلے آپ نے دونوں نالائن اٹھا کر یوں پکڑ لیے اور ننگے پاؤں گھر گئے۔ کیوں؟ اس لیے جو اس نالائن کو سید کے ہاتھ لگ گئے ہیں، اب میں اپنے پاؤں نہیں لگاؤں گا۔ اتنا ادب کیا کرتے تھے سید کا، اللہ اکبر۔ اور بڑھاپے میں بھی جب جسم کمزور ہو چکا تھا، اگر کوئی سید محفل میں آ جاتا تو آپ فوراً جو ہے وہ کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ آپ اپنی فیملی سے اور بھائیوں سے بڑی محبت کرتے تھے۔ جتنی میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بھائی سے محبت کی ہے، بہت کم مثالیں ایسی ملتی۔ اور میاں بہاول بخش رحمۃ اللہ علیہ، ان سے تو بڑی ہی محبت تھی، جن کی نسل اب چلتی آ رہی، سجادہ نشین ہے، انہی کے بچے، میاں علی بخش کے بچے، میاں بہاول بخش رحمۃ اللہ علیہ کے بچے۔ یہی بچے، انہی کے پاس سرمایہ بھی ہے، ساری چیزیں انہی کے پاس ہیں۔ سرمایہ مینس یہ جتنی کتابیں یا جو چیزیں، اور آج بھی سجادہ نشین یہی ہیں۔ تو میاں بہاول بخش رحمۃ اللہ علیہ، ایک دن میاں محمد بخش کے والد گرامی پیر شمس الدین قادری رحمۃ اللہ علیہ بہت علیل ہو گئے، تو آپ نے بلا بھیجا، علماء آ جاؤ، عمر آ جاؤ، سارے آ جاؤ، مجمع لگ گیا۔ مجمع لگا، آپ کھڑے ہوئے، کھڑے ہو کے فرمانے لگے، میں نے بڑی توجہ اور سوچ بچار کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ پتہ نہیں زندگی میرا ساتھ دے کے نہ دے، لیکن میں اعلان کرتا ہوں کہ میرے بعد دمڑی والی سرکار کا جو سجادگی چلی آ رہی ہے، میرے بعد جو ہے وہ میاں محمد بخش جو ہے وہ سجادہ نشین ہوگا، میرا بیٹا۔ تو میاں بہاول بخش بڑے تھے، میاں علی بخش، میاں محمد بخش، کہا یہ میرا بیٹا جو ہے وہ سجادہ نشین بنے گا، بولو تم تائید کرتے ہو؟ میاں محمد بخش رحمہ اللہ کے کلام کو تو سب پڑھتے تھے، سب جانتے تھے ان کو، کہنے لگے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہم تائید کرتے ہیں، ہم منظور ہے۔ لیکن میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہوئے، کھڑے ہو کر ابا کا ہاتھ چوما، چومنے کے بعد کہنے لگے، ابا معذرت چاہتا ہوں، معافی کے ساتھ یہ بات کہنا چاہتا ہوں، آپ نے مجھے بڑا مرتبہ دیا، بڑا مقام دیا، لیکن میں یہ، اگر آپ برا نہ محسوس کریں، میں یہ مرتبہ اور مقام اور منصب جو آپ نے مجھے دیا ہے، میں میاں اپنے بڑے بھائی میاں بہاول بخش کو دیتا ہوں، اور یہ سارا ان کی اولاد میں رہے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ بہت بڑی گدی ہے، جو یہاں کا سجادہ نشین ہوتا ہے اس کو عمرا سے ملنا پڑتا ہے، دنیا دار لوگوں سے ملنا پڑتا ہے۔ تو ابا جی یہ میرے بس کی بات نہیں ہے، میں نہیں ایسا کر سکتا۔ میں یہ آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، آپ سمجھتے ہو یہ کوئی معمولی بات تھی؟ آپ نے اپنے بڑے بھائی کو جو دے دی، ابا نے آپ کو سینے سے لگا لیا، کہا بیٹے تیری یہی تو ادائے ہیں، اللہ اکبر جل شان، سینے سے لگا، پھر آپ نے اپنے بیٹے کے پھر ایک دفعہ، اس وقت ہاتھ پکڑے تھے، اب پھر ہاتھ پکڑے، اور ہاتھ پکڑنے کے بعد فرمایا بیٹے یہ تیرے دونوں ہاتھ جو ہیں سید عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے پکڑ لی ہے۔ تو جسے غوث پاک پکڑ لیں تو پھر کیوں نہیں وہ مشہور ہوگا۔ اب دیکھو پوری دنیا میں میاں محمد بخش صاحب فرماتے ہیں، کیا بات ہے، اللہ اکبر جل شان۔ اور آج یہ سلسلہ انہی کے خاندان میں جو ہے وہ چلا آ رہا ہے۔ میاں بہاول بخش صاحب کی زندگی کے اندر ہی دنیا سے رخصت ہو گئے، تو آپ اس وقت پنجنی شریف، یہ قریب ہی ہے، چھ ماہ آپ، یہ بڑا ذرا ٹھنڈا علاقہ، گرمیوں کے چھ ماہ آپ وہاں گزارا کرتے تھے، وہاں آپ کی چلہ گاہ بھی ہے، وہاں آپ کا وہ جو آپ کا ایک دانت مبارک اور کدڑی ہے، ایک آپ کا عصا مبارک، یہ چیزیں وہاں دفن کی گئی ہیں اس جگہ کے اوپر۔ آپ وہاں تھے تو آپ کو، اور وہ سی یہ میاں سیف الملوک جو ہے یہ بھی آپ نے کافی ساری وہاں لکھی، تو آپ وہاں تھے، آپ کو معلوم ہوتا، آپ وہاں سے واپس آئے، پہنچے تو پتہ چلا کہ بھائی کا جو ہے وہ وصال ہو گیا، آپ نے قبر کھدوائی، جنازہ پڑھایا اور بھائی کو دفنایا، بھائی کو دفنا دیا، تو اللہ سے دعا کر دیا، اللہ تعالیٰ میں نے اپنے بھائی کا جسم تیرے سپرد کر دیا، اس کی حفاظت کرنا، اور میاں محمد ملک سے یہ کہا جا تو جا کے صندوق بنا کے لا۔ وہ سوچنے لگا قبر تو بن گئی ہے، دفنا بھی دیا ہے، صندوق کیوں بنا کے لاؤں؟ لیکن پیر صاحب کا آرڈر تھا، صندوق بنا کے لا کے رکھ دی۔ دمڑی والی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ کے پاس ایک سال تک صندوق جو ہے وہ پڑا رہا۔ ایک سال کے بعد میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ جب روزہ سے نکل رہے ہیں، کہنے لگے قبر کھودی جائے، قبر کھودی گئی۔ ایک سال کے بعد میاں بہاول بخش رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کھودی گئی، جسم پر خراش تک نہیں تھی، دوبارہ کفنایا گیا،
दोबारा जो है वो फिर संदूक के अंदर जस्ते अनवर डाला और फिर उसके बाद जो है वो दफनाया गया, एक साल के बाद उस संदूक के अंदर डाला। तो आज उनकी नस्ल जो है अब जाई उनकी ज्यारत करें। मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सारी किताबें भी लिखी, किस्सा सोना सोनी में बाल, तोहफ़ा मीरा पाक, करामत गौसे आज़म, तोहफ़ा रसूलिया, किस्सा शेख हसनान, शीरी फरहाद, नरंग इश्क, सखी ख्वास खां, मिर्ज़ा साहबा, शाह मंसूर, हिदायतुल मुस्लिमीन, गुलजार फ़कीर, तज़किरा मुक़ीमी, हीर रांझा, ससी पनू, तर्जमा कसीदा बुरदा शरीफ, शरा कसीदा गौसिया, पंज गंज, सफर इश्क, अलमरूफ़ सैफ़ुल मुल्क। तो आपने ये तज़किरा मुक़ीमी फारसी के अंदर लिखी, इसके अलावा आपकी किताबें हैं और भी। ये सफ़रुल इश्क जो है जिसको जो सैफ़ुल मुल्क के नाम से दुनिया में मशहूर हुई, ये आपने जब आपकी उम्र 33 साल थी उस वक्त आपने इस किताब को लिखना शुरू किया, एक साल के अंदर पूरी किताब लिख दी, एक साल के अंदर। तो जानते हो इसके अंदर सैफुल मुल्क के अंदर शेर कितने हैं? 9249 शेर हैं, 9249 अशार इसके अंदर हैं। और इस किताब के अंदर आपने कहानी का मौजू जो बनाया सैफुल मुल्क और बदीउल जमाल, एक इंसान है एक परी है, दोनों की मोहब्बत को मौजू बनाया। आप जानते हैं कि यह कहानी मियां मोहम्मद साहब ने कहां से ली? यह कहानी अल्फ लैला, नाम सुना होगा अल्फ लैला, अल्फ अल्फ अलिफ नहीं है, अल्फ लैला, लैला कहते हैं लयाली, ये रात, हजार रातें। असल में सासान का एक बादशाह था, उस बादशाह की बीवी उससे बेवफाई कर गई। जब वो बेवफाई कर गई तो उसने अपनी बीवी का गुस्सा अपनी राया की बच्चियों पे उतारना शुरू कर दिया, हर रात एक नई लड़की लेता और उसकी जिंदगी बर्बाद कर देता। तो वजीर की बेटी ने कहा कि बादशाह को किसी तरह रोका जाए, तो उसने फिर उसको स्टोरी सुनाने शुरू कर दी, हर रात वो एक स्टोरी सुनाती थी। तो वो बादशाह को इतनी दिलचस्पी हुई कि वो रात का इंतजार करता था कि रात हो तो मैं स्टोरी सुनूं, और रात स्टोरी में गुजर जाती तो लड़की की एक लड़की तो बच जाती। हजार स्टोरियां सुना, हजार रातें गुजर गईं, तो फिर बादशाह के अंदर तब्दीली आ गई, फिर उसने ये काम छोड़ दिया। तो इसका फायदा ये हुआ, ये अरबी की दास्तान है, अरबी को एक अरबी जुबान को एक मजमुआ मिल गया, एक जबरदस्त चीज मिल गई, एक जखीरा मिल गया। फिर इसी किताब का जो है अरबी जुबान, इस किताब का तर्जमा 1704 के अंदर फ्रांसीसी जुबान में हुआ, फिर दूसरी जुबानों में शुरू हो गया तर्जमा, फिर 1706 में इंग्लिश जुबान में तर्जमा हुआ, फिर इसका तर्जमा फारसी में हुआ। तो मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने फारसी जुबान में इसे पढ़ा। तो लिखना शुरू क्यों किया? मियां बावल बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने कहीं किस्सा पढ़ा था, इसका किस्सा पढ़ा तो आपने इनको लेटर लिखा, खत लिखा और कहा कि तुम ये लिखो। ये जो सैफुल मुल्क का किस्सा है उन हजार रातों में 758वीं रात से शुरू होता है ये किस्सा जो मियां साहब ने लिखा है, और 778वीं रात में खत्म होता है, यानी 20 रातों का किस्सा जो है वो मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा। और इस किस्से को बहुत से लोगों ने लिखा है, कुछ लोगों ने 3000-4000 शेर के अंदर किस्सा खत्म कर दिया, लेकिन मियां साहब ने 9249 अशआर में इसको बयान किया और इस कहानी की आड़ के अंदर लोगों को मोती दे दी। और आपने खुद इसका नाम रखा नाज नियाज सफर आशिक दा, इस किस्से विच आया सफरुल इश्क मोहम्मद बख्शा नाम दलीलू पाया। तो खुद आपने इसका नाम सफरुल इश्क रखा और आपको बहुत सी जुबानों पे अबूर हासिल था, इसलिए इस किताब में बड़ी खूबसूरती के साथ उन्हीं लहजों को, माझी, पोटवारी, हिंदको, मुल्तानी, बावलपुरी, पहाड़ी, गुजरवी, अरबी और फारसी के अल्फाज आपने समो दिए उसके अंदर। इस किताब को जब आप पढ़ें तो इसी किस्से को क्यों चुना मैं आपको बता रहा था, तो आपके बड़े भाई अल्लामा पीर बहावल बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने सजादा नशीन पीर शाह गाजी कलंदर दमड़ी वाली सरकार आपने खत लिखा कि मैंने सैफुल मुल्क का किस्सा पढ़ा है, तुम इस किस्से को जरा जोड़ो। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने आपको बड़ा मलका दिया था, शेर तो ऐसे कहते थे, ऐसे निकलते थे। तो आपने एक साल के अंदर ये सारे अशार लिख दिए, उसमें इबादत आपकी जारी थी, ये नहीं मौकूफ नहीं किया, इबादत जारी, वजायफ जारी, नवाफिल जारी, सब चीजें जारी। तो आप कुछ यूं फरमाते हैं, सैफुल मुल्क के दी गल ओना किसे किताबू डिठी, इस किस्से दी तलब प्योनी मैं वल कर दे चिट्ठी। तो मुझे फिर उन्होंने खत लिख दिया, कहीं से सुना था तो मैंने इसको लिखना शुरू किया। आपने अपने भाई की तारीफ के अंदर 36 अशार लिख दिए, सफरुल इश्क को आपने दुआ से शुरू किया, एक बड़ा डिफरेंट सा स्टाइल है आपका, पहले आप दुआ करते हैं फिर उसके बाद किताब का आगाज करते हैं, किताब का आगाज करते हैं, दुआ करते हैं, रहमत दा मी पा खुदाया, बाग सुखा कर हरिया, बूटा आस उम्मीद मेरी दा, कर दे मेवे भरिया। और इस यकीन के साथ दुआ मांगी कि आपको यकीन हो गया कि दुआ कबूल हो गई है, तो फिर उसके बाद फौरन आप फिर हमद से आपने शुरू कर दी, जब दुआ मांगी उसके बाद आपने हमद से शुरू कर दी। तो क्लासिकल जितने भी शायर गुजरे हैं, वारिस शाह हैं, बुल्ले शाह हैं, शाह लतीफ हैं, ये और कुरान मजीद, हमद अल्लाह की हमद से अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान का तरीका अल्हम्दुलिल्लाह, आदम का पहला लफ्ज़ तो अल्हम्दुलिल्लाह,
और हजूर की हदीस भी अकुल्लु अमरिन ज़ी बालिन लमजूदा बिहम्दिल्लाह। इसलिए शुआरा लोग हमद जो है वो जरूर बयान करते हैं, वैसे भी जितने राइटर हैं। अव्वल हमद सना इलाही, जो मालिक हर हर दा, उसदा नाम चितारन वाला किसे मैदान ना हरदा। और उसके बाद फिर नात लिखी, अल्लाह का जिक्र किया जाए और हुजूर की नात ना पढ़ी जाए, यह तरीका शैतानी होता है। तो सिर्फ अल्लाह का जिक्र करना, हुजूर का जिक्र ना करना, तो तरीका रहमानी यह है कि अल्लाह का जिक्र हो और मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी जिक्र हो। वाह करीम उम्मत दा वाली महर शफात करदा, जिबरील जे जिस दे चाकर नबियां दा सर करदा। कि जिबरील जिस जैसे जिसके जिबरील जैसे दरबान हैं वो नबियों का सरदार है। और नात लिखना बहुत मुश्किल काम है, बढ़ जाए तो मुशरिक, नीचे हो जाए तो बेअदब। इसके अंदर कमाल सिर्फ हासिल हुआ तो आला हजरत अजीम बरकत शाह रजा खां बरेलवी रहमतुल्लाह को हुआ। तो मियां साहब इसी आजजी का इजहार करते हैं, जे लखवारी इतर गुलाबों दो ये नित जुबाना, नाम उना दे लायक नहीं के कलमे दे काना। ये काने की जो कलम है ये किस काबिल है? जुबानें जितनी मरतबा धो लो तो वो तारीफ करने के काबिल नहीं। उसके बाद आपने गौस पाक की तारीफ की, गौस पाक की तारीफ करना नात के बाद और मेराज के बाद, गौस पाक की तारीफ करना वैसे ही जरूरी है। कोई वली वली बन नहीं सकता कि जब तक कि उनका कदम उनके कंधे पर उस बंदे के कंधे पर ना हो। इसके अलावा जब सैफुल मुलुक हम पढ़ते हैं, मैंने सैफुल मुलुक का तर्जमा बहुत पुराने अरसे में कर दिया था उर्दू जुबान के अंदर। मोहब्बत क्या है मेरी एक किताब है, उस किताब के अंदर वो मैंने पूरा उर्दू में तर्जमा किया। इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, मैं चंद देकर आपको बात खत्म करता हूं। आपने गीबत से लोगों को रोका, इना गलां थी की लबदा ऐब किसे दा करना, अपना आप संभाल मोहम्मद जो करना सो भरना। क्यों दूसरे लोगों की ऐब जुई करते रहते हो, अपने आप को संभालो, तुझे वही मिलेगा जो तू कर रहा है। फरमाते हैं सबर मुश्किल आसान करता है, सबर करें ता अजर मिलेगा, आई खबर किताबों, सबर उतारे कुफल मोहम्मद हर हर मुश्किल बाबू। और कहते हैं कि दोस्ती अल्लाह के लिए करनी चाहिए, जिस यारी विच लालच होवे कदे ओ तोड़ न चढ़ दी, चादर लीरो लीर मोहम्मद कंडिया नाल जो अड़ दी। तो जिसमें लालच होता है वो दोस्ती, इसलिए अलहुबो फिल्ला वलबूसो फिल्ला। हर बात हर एक की समझ में नहीं आती तो मियां साहब फरमाते हैं, आमा बे खलासा अंदर खासा दी गल करनी, मिठी कीर पका मोहम्मद कुतियां आगे तरनी। तो बात जब कल्ले मुन्नास आला कदर अकुलहिम, बात जब करो तो देख लो कि आगे कौन बैठे हैं, उनके मुताबिक बात करो। फरमाते हैं बदन नहीं संवारो रूह को संवारो, कुछ वसा नसा आएदा मान क्या फिर करना, जिस जुस्से नू छंड छंड रखें खाक अंदर वंज धरना। जिस जिस्म को बड़ा खूबसूरत बना रहा है आखिरकार मट्टी के अंदर ही जाके रख देना है। और फरमाते हैं दुनिया धोखेबाज है, दानिश मदान दा कम नहीं, दुनिया ते दिल लाना, इस वोटी लख खामद कीते जो कीता सो खाना। ये जो ये दुनिया एक ऐसी बीवी है कि जिसके बेशुमार लख, मीन्स एक लाख नहीं बेशुमार खामद है, और जो इसके साथ जुड़ता है ये उसी को खत्म कर देती है। जिंदगी में कहते हैं कि जल्दी जल्दी नेक अमल कर लो, संग दे साथी लदी जांदे असा भी साथ लदाना, हथ ना आवे फेर मोहम्मद जां ए वक्त विहाना। जब ये टाइम चला जाता है फिर ये नहीं आता, तो इसलिए जा कहते हैं लोए लोए भर ले कुड़िए ये तुद भांडा भरना, जल्दी जल्दी अपने बर्तन को भर ले। अगर शाम पड़ गई तो फिर तुझे घर जाते हुए डर लगेगा, इसलिए जल्दी जल्दी नेक अमल जो है वो कर लो। और फरमाते हैं तकबुर बहुत बुरी चीज है, उच्चा ना रखाया जिसने चुल्ले दे विच सड़या, नीमा होके लंग मोहम्मद लंग जाएगा अड़िया। वो ऊंचा चिमटा जिसे कहते हैं ऊंचा, उसका नाम ऊंचा है ना, तो वो आग के अंदर बार बार डालते हैं उसे, कहते हैं ऊंचा तकबुर ना कर आग में जाएगा, और अल्लाह ताला तकबुर पसंद नहीं करता। और फरमाते हैं इस दुनिया में कोई बेगम नहीं, धनी दुनिया कसे बेगम नबाशिद, अगर बाशिद बनी आदम नबाशिद। फरमाते हैं दुनिया उत्ते कौन अमन विच, हर कोई दुखियारा, बेवफा संसार मोहम्मद ठग बाजारी भारा। और फरमाते हैं सब कुछ फानी है, सदा न बागें बुलबुल बोले, सदा न बागें बुलबुल बोले, सदा न मौज बहारा, सदा न मापे हुस्न जवानी, सदा न सोबत यारा। कोई चीज भी हमेशा के लिए नहीं है। फरमाते हैं दोस्तों की गलतियां माफ कर दो, जब जिनके साथ इकट्ठे बैठते हो उनकी अगलात को माफ करो, चंगी मंदी सजना कोलू सो वारी हो जाती, यार यारां दा गिला नहीं कर दे असल प्रीत जिना दी। सच्ची दोस्ती हो तो फिर उनकी उनकी उनके गिले नहीं किए जाते। और फरमाते हैं मां का नेमुल बदल, नेमुल बदल क्या, मां का बदल ही नहीं है। मियां मोहम्मद बख्श अपनी किताब में फरमाते हैं मां का बदल ही नहीं है, उचियां लमियां टालियां ते घनियां जिना दियां छावां, हर एक चीज बाजारों लभदी ते नहीं लभदियां मावां। सब कुछ चीज बाजार से मिल जाती है मगर मां बाजार से नहीं मिलती। और फरमाते हैं वली उल्लाह मरने के बाद जिंदा होते हैं, वली अल्लाह दे मरदे नाही करदे पर्दा पोशी, के होया जे दुनिया उतू टुर गए नाल खामोशी।
अल्लाह के वली मरते नहीं हैं, वो अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं और फरमाते हैं मेहनत जाया नहीं जाती, ढूंढन वाले आ रेया ना खाली, ढूंढन वाला रेया ना खाली, ढूंढ की ती जिस सच्ची, ढूंढ करेंदा जो मुड़ आया, ढूंढ ओदी एक कच्ची। जिस आदमी ने जो सच्ची लगन के साथ मन जद्दा वाजादा, जिसने कोशिश की उसने पा लिया, और जिसने पाया नहीं वापस पलट आया, उसकी ढूंढ सच्ची थी ही नहीं। और एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट, मैं हैरान होता हूं इसे पढ़कर कि मियां मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह ने अपनी अपने दौर के अंदर इतने पुराने दौर में यह बात कर दी। कहते हैं अपना मुल्क हर हाल में अच्छा होता है, हम अब दूसरे मुल्कों में जाते हैं सिर्फ पैसे कमाने के लिए, कोई और मकसद हो तो ठीक है, इलम हासिल करना, इलम फैलाना, तो पैसे, कहते हैं अपना मुल्क हर हाल में अच्छा है। अपने मुल्क दिया बागा विचू तुम्हें खो खो खाइए, तुम्मा बहुत कड़वा होता है, कहते हैं अपने मुल्क दी जमीन उत्ते भावें तुम्हें खो खो के खाइए, गैर मुल्क दिया बागा अंदर मेवे खान ना जाइए, तोड़े कुत्ते बन के रहिए विच वतन दिया गलियां, दर दर भावें धक्के खाइए फिर परदेसू भलियां। कहते हैं फरमाते हैं कि कुत्ते भी बनकर अपने वतन में रह जाए ना, अपने वतन की गलियों में, तो वो परदेश से फिर भी अच्छा है यहां रहना। तो ये उन लोगों को पता है जिन लोगों ने बाहर के मुल्कों में वक्त गुजारा है। और फरमाते हैं कोई जात पात नहीं है, मियां मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह ने जात पात का बड़ी खूबसूरती के साथ फरमाया, एक काले एक सब्ज कबूतर एक चिट्टे बन आए, मुड्ढू इको नस्ल मोहम्मद अगू रंग वटाए। ये वही फलसफा है जो फलसफा बुले शाह साहब ने भी बताया, सब एक ही बाप की औलाद है। इल्म हासिल करना फरमाते हैं जरूरी है, पढ़ना इल्म जरूर बंदे नू, कीता फर्ज इलाही, करदा इल्म दिले नू रोशन, हुंदी दूर से आही। इल्म जो है वो पढ़ना चाहिए। और फरमाते हैं बुरे बंदे के पास मत बैठो, और ये बहुत जरूरी है, वाच करो कि तुम्हारे बच्चे किसके साथ बैठ रहे हैं। और आपने बड़ी खूबसूरत अंदाज में कहा, बुरे बंदे दी सोबत एवें जिवें दुकान लोहारा। और फरमाते हैं बुढ़ापे के अंदर, बुढ़ापे से ज्यादा जवानी के अंदर तौबा करना जो है वो फायदेमंद है। जहां खेती दा कख ना रहा, ना सुका ना हरिया, किस कम धुप सुकावण वाली, किस कम बदल वरिया। हूं अब ना इबादत हो सकती है, ना जिस्म काम करता है, ना कहीं जा सकते हो, अब क्या फायदा, जवानी में तौबा करते तो कुछ मजा भी आता। और फरमाते हैं जिसका रब उसका सब, ओ बेली ते सब जग बेली, अनबेली वी बेली, सजना बाज मोहम्मद बख्शा सुंजी पहिए हवेली। फरमाते हैं अगर वो दोस्त बन जाए तो फिर सारा जग दोस्त बन जाता है, फिर जो दोस्त नहीं वो भी दोस्त बन जाता है। और मरने के बाद फरमाते हैं फिर उठना है, खाक होया नू दूजी वारी, मुड़ के जिंदा करसी, विच मैदान कयामत वाले हर कोई लिखिया भरसी। तो कयामत के दिन जो जो तुमने करा वो लिखा गया और वही तुम्हारे सामने आ जाएगा। और फरमाते हैं सुनो, अल्लाह की रहमत से बंदा बख्शा जाएगा, उसकी रहमत ना हुई तो फिर कोई बंदा भी बख्शा नहीं जाता। फरमाते हैं फजल करें ता बख्शे जावन, मैं जय मुंह काले, अदल करें ता थर थर कंबन, उचिया शाना वाले। तो ये कि अगर अल्लाह अदल करने पे आ जाए तो बड़ी बड़ी शान वाले जो हैं वो भी फंस जाएंगे। इसलिए मैं दुआ करता हूं इस वक्त माह रमजानुल मुबारक है कि अल्लाह ताला बस एहसान कर दे और रहमत कर दे, अगर उसने अदल भी किया तो भी हम फंस जाएंगे। और ये किताब सैफुल मुलूक, इसको ये एजाज हासिल है। बाकी बुले शाह साहब हैं, शाह अब्दुल लतीफ भटाई है, वारिस शाह साहब हैं, इन्होंने जो किताबें लिखी वो किताबें खुद इन्होंने तस्वीर नहीं की, छुपवाई हुई, किसी ने कुछ दाखिल कर दिया, किसी ने कुछ निकाल दिया। लेकिन मियां मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह ने जो सैफुल मुलूक सफरुल इश्क जो किताब लिखी है, खुद आपने छुपवाई करवाई, खुद इसकी तस्वीर करवाई, इसलिए इस किताब के अंदर कोई अंदर दाखिल हुआ कोई निकला नहीं। तो जिसने आना है उसने आखिरकार दुनिया से जाना भी है। आप दो जगह पे आप कयाम फरमाते थे, तो कहते हैं कि आरजू आपकी ये थी कि दमड़ी वाली सरकार के कदमों में जगह मिल जाए, लेकिन कब्र जो है वो पंजनी शरीफ में भी बनवाई गई, गॉड नोज बेटर। लेकिन आप ज्यादातर रहते अपने मुर्शिद के पास थे, मुर्शिद के कदमों में, यानी मुर्शिद से मुराद दमड़ी वाली सरकार ले रहा। छह जिलहज हुई, मगरिब का वक्त हुआ, वुजू आपने किया, वुजू की आपको सर्दी लगी, फरमाने लगे आग जलाओ, आग जलाई, थोड़ा सा आपने आग को सेका, उसके बाद आपने नमाज को शुरू किया, नमाज पढ़ी तो नीचे हुए तो जब उठने लगे तो उठ ना पाए, ऐसे एक साइड के ऊपर जो है ना वो गिरने लगे, तो साथ ही मुरीद थे उन्होंने पकड़ लिया, कमर पे हाथ रख के आपको उठा,
कमर पे हाथ रख के जब उठाया तो आपको चारपाई के ऊपर लेटा दिया, उसी वक्त आप इस्तिग़राक़ की कैफियत में चले गए। तो रात के 2 बजे कहीं जाके थोड़ा सा होश आया, उसके बाद आपने कलिमा शरीफ पढ़ा, 7 ज़िलहज हो चुकी थी, 2 बजे दुनिया से रुखसत। और आज खड़ी शरीफ आप जाएं, आपको उनका रोज़ा नजर आएगा, दमड़ी वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह के बराबर। मैं 2 दफा गया हूं इस मज़ार के ऊपर, एक दफा जलसा करने के लिए गया था तो ज़ियारत करने के लिए गया, मेरे वालिद ग्रामी तालिब हुसैन जी रहमतुल्लाह के मुरीद हैं क्यूम नूरानी साहब, अभी तक जिंदा है वो, उसी साइड पे कहीं रहते हैं, तो सलाम करने के लिए मैं गया। जब जलसे वहाँ से उतर के आगे जाना पड़ता था तो वहाँ मैं सलाम, एक दफ़ा फिर मैं जब सर्वस एकेडमी के अंदर प्रिंसिपल था, उनकी मस्जिद में खतीब था, तो मैं एकेडमी के बच्चों को लेके बस जो है वो पूरी गया, तब पुराना इलाका था, ये नए मज़ारात नहीं बने थे, अब माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मंजर है वहाँ। वहाँ मियाँ मोहम्मद बशीर रहमतुल्लाह अलैह, उनकी दादी की कब्र, उनकी अम्मी की कब्र, और पुराने कब्रिस्तान के अंदर भी इनकी फैमिली की कब्रें, इसके अलावा और भी काफ़ी सारी कबूर वहाँ हैं। तो मैं तो उनके लिए फातिहा जो है वो पढ़ चुका, आप लोग भी ज़रूर जो है वो फातिहा पढ़िएगा। लेकिन मैं इस दफ़ा एक ईमेल आई, कहने लगे शाह साहब जब आप कहते हो कि मैं फातिहा पढ़ चुका तो अगर आप उस वक्त फातिहा पढ़ दिया करें तो हम सुनने वाले भी आपके साथ पढ़ लिया करेंगे। तो चलिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। या अल्लाह इस कसवा मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह और उनकी ऊपर की जितनी लड़ाई है, जितने उनके मुरीदीन हैं, जितने हैं, सबको इस फातिहा का सवाब देते हैं, अपनी बारगाह में कबूल फरमा। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।